यस फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम लोग AS20 करेंगे। अर्निंग पर शेयर का AS है, बहुत प्यारा AS है और इसके क्वेश्चंस भी बहुत आते हैं। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। ऑब्जेक्टिव, द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस स्टैंडर्ड इज टू प्रेस्क्राइब प्रिंसिपल फॉर द डिटर्मिनेशन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ EPS। मतलब एक तो कैसे EPS निकाली जाएगी, कैसे प्रेजेंट की जाएगी, विच विल इम्प्रूव कंपेरिजन ऑफ परफॉर्मेंस एमंग्स डिफरेंट एंटरप्राइजेस फॉर द सेम पीरियड। ठीक है, चलिए अब हम इसको पढ़ते हैं। दिस स्टैंडर्ड शुड बी अप्लाइड बाय ऑल एंटिटीज, हाउएवर SME एंड SMC फॉलिंग इन Level 2 एंड Level 3, ठीक है, मे नॉट डिस्क्लोज डाइल्यूटेड EPS बोथ इंक्लूडिंग एंड एक्सक्लूडिंग एक्सट्रॉर्डिनरी आइटम फॉर द नॉन कॉर्पोरेट स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज इन Level 3 may not disclose information required by para 88. In consolidated financial statement, the information required by this standard should be presented on the basis of consolidated information. ठीक है, अब हम definition की बात करते हैं। Definition पढ़ते हैं सारी। An equity share is a share other than preference share. A preference share is a share carrying preferential right to dividend and pay repayment of capital. A financial instrument is any contract that gives rise to both financial assets of an enterprise and a financial liability or equity share of another entity. A potential equity share is a financial instrument or other contract that entity that entitles or may entitle its holder to equity shareholder. वो potential equity share है, मतलब अभी नहीं है, जैसे debenture है, convertible debentures हैं, options हैं जो इक्विटी शेयर में कन्वर्ट किए जा सकते हैं। शेयर वारंट्स और ऑप्शन आर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट दैट गिव्स द होल्डर द राइट टू एक्वायर इक्विटी शेयर्स। एक्वायर मतलब खरीद सकते हैं। फेयर वैल्यू इज द अमाउंट फॉर विच एन एसेट्स कुड बी एक्सचेंज और लाइबिलिटी सेटल्ड बिटवीन नॉलेजेबल विलिंगनेस पार्टीज इन एन आर्म लेंथ ट्रांजेक्शन। ठीक है, पैरा 5, इक्विटी शेयर पार्टिसिपेट इन द नेट प्रॉफिट फॉर द पीरियड ओनली आफ्टर प्रेफरेंस शेयर्स एंड एंटरप्राइजेज मे हैव इवन मोर देन वन क्लास ऑफ इक्विटी शेयर्स। इक्विटी शेयर्स ऑफ सेम क्लास हैव द सेम राइट टू रिसीव डिविडेंड। ठीक है, ओके। पैरा 6, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इन एनी कॉन्ट्रैक्ट दैट गिव्स राइज टू बोथ फाइनेंशियल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज और इक्विटी शेयर्स ऑफ अनदर इंटरप्राइजेस फॉर दिस पर्पज अ फाइनेंशियल एसेट्स इज एन एसेट्स दैट इज कैश, कॉन्ट्रेक्चुअल राइट टू रिसीव कैश और अनदर फाइनेंशियल एसेट्स, कॉन्ट्रेक्चुअल राइट टू एक्सचेंज फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट विद अनदर इंटरप्राइजेज अदर अंडर कंडीशन दैट आर पोटेंशियली फेवरेबल और एन इक्विटी शेयर्स ऑफ अनदर इंटरप्राइजेज। एंड एग्जाम्पल ऑफ पोटेंशियली इक्विटी शेयर्स क्या हैं? डेप्ट इंस्ट्रूमेंट और प्रेफरेंस शेयर्स दैट आर कन्वर्टेबल इन टू इक्विटी शेयर्स, शेयर वारंट, ऑप्शन इंक्लूडिंग ESOP under which employees of the enterprises are entitled to receive equity shares as part of their remuneration, share which would be issued upon the satisfaction of certain condition resulting from the contractual arrangements such as acquisition of a business or other assets, or share issuable under a loan contract upon default in payment of principal or interest if the contract so provided. So now presentation. Para 8. A enterprises should present basic and diluted EPS on the face of the statement of the P&L for each class of equity share that has a different right to share in the net profit for the period. An enterprises should present basic and diluted EPS for with equal prominence for all period presented. This standard requires an enterprise to present basic and diluted EPS even if the amount disclosed are negative. अगर loss भी है तो भी दिखाओ, पैरा 9 कहता ही। तो आप लोग बैलेंस शीट में देखते हैं ना, माइनस वाली EPS वो भी दिखाना है। Now basic EPS. Basic EPS should be calculated by dividing the net profit or loss for the period attributable to shareholder by weighted number, average number of equity share outstanding that period. For calculating the basic earning per share, the net profit for or loss for the period should be the net profit after deducting preference dividend and any attributable tax thereto. So friends, अब हम basic EPS का formula लिख देते हैं।
बेसिक इज ईपीएस इज इक्वल टू नेट प्रॉफिट माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस कोई डिविडेंड टैक्स है अगर इफ एनी अपॉन वेटेड नंबर ऑफ इक्विटी शेयर। ये हमारा पैरा कौन सा आया इसमें, पैरा हमारा आया इसमें 10 और 11। ठीक है जी, पैरा 10 और पैरा 11 से हमारा बेसिक ईपीएस का फॉर्मूला आ गया है। चलिए अब आगे पढ़ते हैं। पर शेयर बेसिक्स, फॉर द पर्पज ऑफ कैलकुलेटिंग बेसिक अर्निंग पर शेयर द नंबर ऑफ इक्विटी शेयर शुड बी वेटेड नंबर ऑफ इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग ड्यूरिंग द पीरियड। अब आउटस्टैंडिंग कैसे निकाला जाएगा, वो निकाला जाएगा टाइम बेसिस पर। ठीक है, इलस्ट्रेशंस अटैच हो रखी हैं इनके साथ में। पैरा 22 है, वेटेड नंबर ऑफ इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग ड्यूरिंग द पीरियड एंड फॉर ऑल पीरियड प्रेजेंटेड शुड बी एडजस्टेड और इवेंट अदर देन कन्वर्जन ऑफ पोटेंशियल इक्विटी शेयर दैट हैव चेंज्ड द नंबर ऑफ इक्विटी शेयर आउटस्टैंडिंग विद अ करस्पॉन्डिंग चेंज इन रिसोर्सेज। पैरा 23 है, क्या कहते हैं, इक्विटी शेयर मे बी इशूड और द नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग मे बी रिड्यूस विदाउट अ करस्पॉन्डिंग चेंज इन रिसोर्स। एग्जाम्पल्स हैं हमारे, अ बोनस इशू, अ बोनस एलिमेंट इन एनी अदर इशू जैसे कि राइट है, अ शेयर स्प्लिट एंड अ रिवर्स शेयर स्प्लिट। ठीक है जी, अब है डाइल्यूटेड ईपीएस। ओके, यहां पर इन्होंने एक और दिया है, इसको पढ़ लेते हैं क्या लिखा है इन्होंने। बोनस एलिमेंट के लिए लिया है पैरा 25, क्या कहता है, द इशू ऑफ इक्विटी एट द टाइम ऑफ एक्सरसाइजिंग ऑन कन्वर्जन ऑफ पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स विल नॉट बी यूजुअली गिव राइज टू बोनस एलिमेंट सिंस द पोटेंशियल इक्विटी शेयर विल यूजुअली हैव बीन इशूड फॉर फुल वैल्यू रिजल्टिंग इन प्रोपोर्शनल चेंजेस इन द रिसोर्सेज अवेलेबल टू द एंटरप्राइजेस इन अ राइट। राइट के केस में राइट इशू ऑन द अदर एंड एक्सरसाइज प्राइस इज ऑफन लेस देन द फेयर वैल्यू प्राइस, देयरफॉर अ राइट इशू usually includes a bonus element. The number of equity share to be issued in calculating basic EPS for all period prior to right issue in the number of equity shares should be multiplied by the following factors. Okay, तो ये इस factor से multiply करना है, fair value per share immediate prior to exercise of right upon theoretical X right. चलिए example में हम इस चीज़ को clarify कर लेंगे। पैरा 26 है डाइल्यूटेड ईपीएस, फॉर द पर्पज ऑफ कैलकुलेटिंग डाइल्यूटेड ईपीएस द नेट प्रॉफिट और लॉस फॉर द पीरियड एट्रिब्यूटेबल टू इक्विटी शेयर होल्डर एंड वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स होल्डर शुड बी एडजस्टेड फॉर द इफेक्ट ऑफ ऑल डाइल्यूटिव पोटेंशियल्स इक्विटी शेयर्स। ओके, फिर अर्निंग पर शेयर, तो ये डाइल्यूटेड की अर्निंग है, फॉर द पर्पज ऑफ कैलकुलेटिंग डाइल्यूटेड ईपीएस द अमाउंट ऑफ नेट प्रॉफिट फॉर द पीरियड एट्रिब्यूटेबल टू इक्विटी शेयर होल्डर should be adjusted by the following after deducting into any attributable changes in tax. ठीक है, तो देखें, ए है एनी डिविडेंड और डायल्यूटेड पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स विच हैव बीन डिडक्टेड इन अराइविंग एट द नेट प्रॉफिट, नंबर टू इंटरेस्ट रिकॉग्नाइज इन द पीरियड फॉर डायल्यूटेड पोटेंशियल इक्विटी शेयर, नंबर थ्री एनी अदर चेंजेस इन द एक्सपेंसेस। ठीक है, तो फ्रेंड्स हम लोग एक काम करते हैं, क्वेश्चंस करते हैं, उससे आपको समझ में आएगा, इससे थोड़ा सा कम समझ में आएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए पहले ये क्वेश्चन लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन से आपको ना पूरी क्लैरिटी आ जाएगी।
चलिए पढ़ते हैं। ये हमारे शेयर्स दे रखे हैं, 1 जनवरी बिगनिंग, 31 मार्च इशू किए हैं एंड 1 नवंबर को बायबैक कर लिए हैं, ठीक है जी। अब हमसे पूछा जा रहा है कि इनके वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर निकालिए, ठीक है जी। चलिए करते हैं। पहला क्वेश्चन, हमारे पास डेट्स दे रखी हैं, ठीक है, यहाँ लिखा है पर्टिकुलर, यहाँ पर है नंबर ऑफ शेयर, ठीक है जी। पढ़ते हैं, 1 जनवरी मैं 2017 ले लेते हैं, फिर 31 मई 2017, 1 नवंबर 2017, ठीक है जी। चलिए ये हमारा बैलेंस इन दी बिगिनिंग कितने 1800 शेयर्स है, ठीक है। फिर इशू किए हैं 600 शेयर्स और ये आपके बायबैक कर लिए 300 शेयर्स। तो अगर मैं क्यूमुलेटिव बैलेंस देखें, पहले 1800 शेयर थे, फिर 2400 हो गए और फिर 2100 हो गए। कितने पीरियड के लिए? 1800 शेयर्स आपके 1 जनवरी से 31 मई तक रहे, यानी कि 5 मंथ। फिर ये 5 मंथ रहे, तो ये 2 मंथ रहे, ठीक है। तो अब हम वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स निकालेंगे। एटीन हंड्रेड प्लस 2400 प्लस 2100, ठीक है जी। तो ये सबसे सिंपलेस्ट है, तो इसमें करेंगे तो ये आ जाएगा 150, तो 750, 200, 1000, ये 2 मंथ है, 175, तो ये 350, 2100 शेयर्स, ठीक है ना फ्रेंड्स। ये क्वेश्चन, चलिए ये इसका सॉल्यूशन है, देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर 1 जनवरी को हमारे 1800 शेयर थे और फुली पेड अप थे, 31 अक्टूबर को हमारे 5 रुपीज पेड अप हैं, ठीक है जी। चलिए इसको करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है ये, हम लिखेंगे यहाँ पर डेट पर्टिकुलर नंबर ऑफ शेयर्स, ठीक है जी। फर्स्ट जनवरी को 1800 शेयर का और पेड अप वैल्यू कितनी थी 10 रुपीज। 31 अक्टूबर को हमने इशू किए हैं 600 शेयर्स, पेड अप वैल्यू इनकी 5 रुपीज है, ठीक है। सो अब इसका ये तरीका है कि चूंकि अलग अलग पेड अप वैल्यू है तो इसको कैसे हम निकाल सकते हैं, इसके हम
इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स 10 रुपीज पेड अप पे, ये 1800 है और ये 300, 600 5 रुपीज पेड अप और 300 10 रुपीज पेड अप, सही है। तो अब वेटेड एवरेज निकाल लीजिए, एटीन हंड्रेड तो आपके 12 मंथ रह रहे हैं और 300 कितने महीने, सिर्फ 2 मंथ, 1850। इसको भी हम ऐसे कर सकते थे, 1800 हमारे 12 मंथ हैं, फिर 600 हमारे 7 मंथ हैं और माइनस 300 हमारे 2 मंथ हैं, ये भी आपके 2100 आएंगे, कैसे भी कर लो, ठीक है। चलिए तो अगर वो शेयर्स आपके पार्टली पेड अप हैं तो उन्हें आपने फुली पेड अप कन्वर्ट कर देना है। आपको ये इन एग्जांपल से पूरा कुछ समझ में आ जाएगा, बहुत अच्छी तरह से आएगा, ठीक है, और इसमें प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ही आते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बोनस वाला क्वेश्चन है, चलिए पढ़िए क्या लिखा है। नेट प्रॉफिट हमारा है कितना, 18 लाख, ठीक है। नेट प्रॉफिट फॉर 2012 इज 60 लाख। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स आउटस्टैंडिंग 20 लाख है। बोनस इशू हुआ है कितना, 1 अक्टूबर को 2 इक्विटी शेयर्स फॉर ईच इक्विटी शेयर्स ऑफ, ठीक है, कंप्यूट द बेसिक अर्निंग शेयर्स, ओके। सो फ्रेंड्स हम लिखेंगे बेसिक ईपीएस 2011 की बिफोर बोनस, एटीन लाख अपॉन 20 लाख, दैट इज 0.9 रुपीज पर ईपीएस। अब ये 2011 की बात है, 2012 में हमारे नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग कितने हैं, 20 लाख। बोनस इशू हुआ है 2 शेयर फॉर एवरी शेयर, ये हो गए 40 लाख। तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स ऑन 31st दिसंबर, ये 60 लाख हो गया, ठीक है जी। तो बेसिक ईपीएस 60 लाख का प्रॉफिट है, 60 लाख रुपए आपकी 1 रुपीज। फ्रेंड्स अब आप देखिए, सपोज कर लीजिए ये आपका 2012 है और ये 2011 है, ये आपने प्रॉफिट एंड लॉस बनाया, ठीक है, और सबसे नीचे आपने क्या लिखा है इसमें, ईपीएस ये 1 रुपये और ये 0.9 रुपीज, यही लिखोगे। तो यहाँ पर एएस कहता है कि फ्रेंड्स इस ये ईपीएस आपने निकाली थी किस पर, 60 लाख शेयर्स पर, और ये निकाली आपने 20 लाख शेयर्स पर। तो एएस 20 कहता है कि आपको इस ईपीएस को क्या करना होगा, रीस्टेट करना होगा, क्योंकि अब आप बुक्स रिपोर्ट किसकी कर रहे हैं, 2012 की। तो 2012 में आउटस्टैंडिंग शेयर कितने हो गए, 60 लाख।
तो हमें 2012 में बेसिक ईपीएस 2011 की रीस्टेट करनी पड़ेगी। वो कितनी हो जाएगी? 18 लैक्स अपॉन 60 लैक्स, दैट इज 0.3 रुपीज। तो यहां हम 0.9 कभी नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे 0.3। जो बेसिस हमने ये 1 रुपए की ईपीएस निकालने के लिए लिया है, सेम बेसिस यहां पर 2011 की ईपीएस के लिए लिया जाएगा। ठीक है, ये एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी होनी चाहिए। बच्चे इसको कहते हैं कि क्यों रीस्टेट करना है। रीस्टेट इसलिए करना है कि आपको 2011 की ईपीएस को जब 2012 की बुक्स करेंगे तो उसमें प्रीवियस ईयर में 2011 ही आएगा। ठीक है, आई होप ये बात मेरी क्लियर हुई है। सॉल्यूशन में नहीं दिया उतना, बट एग्जाम मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया है। ठीक है, 2011 में आप 0.9 ही लिखेंगे, लेकिन जब 2012 में आएंगे तो आप 2011 की दोबारा से रीस्टेट करेंगे। क्लियर है ना? यस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ओ ग्रेट, ये क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। चलिए, यहाँ पे दिया है नेट प्रॉफिट 2011 का 11 लाख है, नेट प्रॉफिट 2012 का इतना है। ये राइट इशू का से कॉन्सेप्ट है। राइट इशू में हमने बताया है आपको कि राइट इशू में एक आपका कुछ ना कुछ बोनस एलिमेंट होता है। इसको फ्रेंड समझ लीजिए अच्छी तरह से। राइट इशू के क्वेश्चंस आपको थोड़ा अलग से समझ लें। ठीक है, चलिए चलिए हम लोग राइट इशू की बात करते हैं। सुनाओ, ये क्वेश्चन हमारा राइट इशू का है। थोड़ा आपको कन्फ्यूजन लगेगा, बट प्लीज इसमें स्टेप्स हैं, ध्यान से समझिएगा और उन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपका इजीली क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, आप लिखेंगे बेसिक ईपीएस 2011 की जब ओरिजिनली रिपोर्टेड, जब आपने शुरू में रिपोर्ट की थी, ये 2011 फाइनेंशियल ईयर में वो कितनी थी जरा देखें। 11 लाख रुपए का नेट प्रॉफिट था, 5 लाख शेयर थे। ₹2.20। ठीक है, बेसिक ईपीएस, अब हम 2012 की बात कर रहे हैं। बेसिक ईपीएस 2012 आफ्टर इफेक्ट ऑफ राइट इशू, ठीक है जी। राइट इशू में हमारी कितनी है? 15 लाख रुपए की हमारी है। और राइट इशू कब हुए हैं? 15 रुपए पे इशू करे हैं, 1 न्यू शेयर फॉर एवरी 5 शेयर्स। ठीक है, तो इसके लिए आपके पास ओरिजिनल शेयर कितने थे? ओरिजिनल शेयर थे आपके पास 5 लाख। राइट इशू कितना हो गया? 1 लाख शेयर का। तब टोटल शेयर कितने हो गए? 6 लाख। सही है, ये 1 जनवरी की हैं, 1 जनवरी क्या 12, और ये 1 मार्च को इशू कर दिए। तब 1 मार्च को जो शेयर हो गए वो आपके, तो ये कैसे निकलेगा? 15 लाख
वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स, तो 5 लाख हमारे पास कितने महीने रहे, 2 महीने, और 6 लाख कितने महीने रहे, 10 महीने। ये आया हमारा 2 रुपीज़ 55 पैसे, ठीक है जी। चलिए फ्रेंड्स, अब जरा ध्यान दीजिए, हमें बेसिक ईपीएस 2011 की रीस्टेट करनी पड़ेगी, आफ्टर राइट इशू, और ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है जी। देखिए कैसे, आपके पास कितने शेयर हैं, 5 लाख शेयर हैं, ठीक है। तो ये होगा आपका ऊपर तो 11 लाख ही होगा, नीचे 5 लाख इनटू मल्टीप्लाई करना होता है एडजस्टमेंट फैक्टर से, एडजस्टमेंट फैक्टर का मतलब है जो बोनस एलिमेंट वाला फैक्टर है उससे मल्टीप्लाई करना होता है, और एडजस्टमेंट फैक्टर निकालने के लिए मुझे वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। एडजस्टमेंट फैक्टर कैसे निकलता है इसको समझ लीजिए, एडजस्टमेंट फैक्टर निकलता है फेयर वैल्यू ऑफ शेयर प्रायर टू एक्सरसाइज ऑफ राइट या राइट अपॉन थियोरेटिकल एक्स राइट वैल्यू पर शेयर, थियोरेटिकल एक्स राइट वैल्यू पर शेयर। अब थियोरेटिकल एक्स राइट वैल्यू पर शेयर कैसे निकलती है इसको भी समझ लें, थियोरेटिकल एक्स राइट वैल्यू पर शेयर ये समझ लीजिए। देखिए आपका जो एएस में ना ये एडजस्टमेंट फैक्टर के बारे में बताया था, थियोरेटिकल एक्स राइट वैल्यू पर शेयर के बारे में नहीं बताया था, वो हम आपको बता रहे हैं। इसका फॉर्मूला थोड़ा बड़ा है तो याद रखिएगा प्लीज, फेयर वैल्यू ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स प्रायर टू राइट प्लस अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम राइट अपॉन अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम राइट हो गया अपॉन। अब यहां पर देखना है, जो फेयर वैल्यू है उनके नंबर से नंबर ऑफ शेयर लिखें, यहां पे नंबर ऑफ शेयर प्रायर टू राइट मतलब इनके नंबर ऑफ शेयर्स, और यहां पे लिखेंगे नंबर ऑफ राइट शेयर इशूड, ये इनके, समझ गए। चलिए अब करते हैं क्वेश्चन को, यही डाटा यूज करते हैं। आपकी फेयर वैल्यू इक्विटी शेयर्स की प्रायर टू राइट कितनी थी, 21 रुपए, ये दिए लिखा है,
क्वेश्चन में दिया ये 21 रुपये। ठीक है, तो ये आएगा हमारा 5 लाख शेयर थे 21 रुपये से, प्लस आपको 15 रुपये पर शेयर उन्होंने कहा हम देंगे, अपॉन 5 लाख प्लस 1 लाख, ये आया मेरा 20 रुपये। ये 1,05,000 प्लस 1,20,000, ठीक है 20 रुपये पर शेयर आए, तो ये आया 21 रुपये फेयर वैल्यू थी और 20 रुपये ये निकली 1.05, तो ये आएगा 11 लाख अपॉन 5 लाख इंटू 1.05। ठीक है जी, तो ये कितनी आएगी, ये आएगी 2 रुपये 10 पैसे। तो बेसिकली ये हमें 2011 की ईपीएस को ना रीस्टेट करना पड़ेगा। ठीक है, ये राइट इशू का क्वेश्चन बहुत आता है एग्ज़ाम में, आप इसे थोड़ा सा एक बार मैनुअली करेंगे अपने हाथ से, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। ठीक है, थैंक यू। ये देखिए एक्चुअल में ये वर्किंग नोट हैं दोनों, ये वर्किंग नोट हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये आपका डाइल्यूटेड ईपीएस के केस आ गए, अभी बेसिक ईपीएस के थे, अब डाइल्यूटेड ईपीएस के केस हैं। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। डाइल्यूटेड ईपीएस का मतलब है ऐसे शेयर्स जो अभी शेयर नहीं है लेकिन अगर इन्हें शेयर बना दें तो क्या इम्पैक्ट आएगा, क्या कहना चाह रहे हैं समझ लीजिए। नेट प्रॉफिट करंट ईयर का कितना है, 1 करोड़। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, ये बेसिक ईपीएस हो गई हमारी 2 रुपये। नंबर ऑफ डिवेंचर्स हमारे हैं 1 लाख, ईच डिवेंचर कन्वर्टेबल इंटू 10 इक्विटी शेयर्स। इंटरेस्ट एक्सपेंसिस हमारा 12 लाख रुपये, टैक्स रिलेटिंग टू इंटरेस्ट एक्सपेंसिस 3,60,000। ठीक है जी, तो अब हमें डाइल्यूटेड ईपीएस निकालनी है। ठीक है, तो हम लिखेंगे डाइल्यूटेड ईपीएस इज इक्वल टू एडजस्टेड नेट प्रॉफिट, एडजस्टेड नेट प्रॉफिट फॉर करंट ईयर अपॉन नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स। ठीक है जी, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स टू कंप्यूट डाइल्यूटेड ईपीएस। चलिए पहले हम बेसिक ईपीएस की बात कर लें। बेसिक ईपीएस में हमारे पास एक करोड़, ये हमारा 2 रुपये है। ठीक है जी, तो अब हम एडजस्टेड प्रॉफिट की बात करेंगे, एडजस्टेड नेट प्रॉफिट।
उसमें क्या करेंगे, हमारा नेट प्रॉफिट प्लस डिवेंचर इंटरेस्ट माइनस टैक्स, प्लस माइनस, अगर मान लीजिए डिवेंचर को मैं शेयर बना दूं तो फिर मुझे डिवेंचर इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा, यानी कि हमारा प्रॉफिट 1,08,40,000 हो जाएगा, ठीक है ना। और एडजस्टेड नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे, 50,00,000 शेयर्स हैं अभी, प्लस 10,00,000 शेयर और इशू हो जाएंगे, 60,00,000 शेयर इशू हो जाएंगे। सो डाइल्यूटेड ईपीएस क्या होगी, समझ गए, डाइल्यूटेड ईपीएस ये होगी कि भाई जो आपके डिवेंचर इंटरेस्ट का इम्पैक्ट है या डिवेंचर्स का इम्पैक्ट है उन्हें हटा दें। सो दिस मीन्स 1.81, क्योंकि अगर डिवेंचर को आप शेयर कन्वर्ट कर देंगे तो क्या इम्पैक्ट आएगा ईपीएस पे, वही आपकी डाइल्यूटेड ईपीएस है, ठीक है। कितना डाइल्यूजन हो जाएगा, ये क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब यहाँ पर ये क्वेश्चन ऑप्शन का है, ऑप्शन का मतलब है कि अगर उन्होंने शेयर खरीदे, ठीक है, जैसे वारंट होता है, ईसॉप होता है, ऐसे ही ऑप्शन होता है। सो नेट प्रॉफिट 2012 का इतना है, वेटेड एवरेज शेयर इतने हैं, सो एवरेज फेयर वैल्यू ऑफ वन शेयर इज 20 रुपीज, ओके। वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स अंडर ऑप्शन 1,00,000 है, एक्सरसाइज प्राइस है 15 रुपये, मतलब 20 रुपये की फेयर वैल्यू है और उन्हें 15 रुपये पे दिए जाएंगे। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये निकलता है कि भाई जो ऑलरेडी ये एक्सरसाइज प्राइस है इसमें कुछ ना कुछ बोनस एलिमेंट है। तो जब ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो उन्हें कैसे सॉल्व करेंगे, इनको देखिए। अब इसमें देखिए, इसमें लिखेंगे हम नेट प्रॉफिट फॉर 2012, यहां पर लिखिए अर्निंग, यहां पे लिखिए नंबर ऑफ शेयर्स और यहां पे लिखिए ईपीएस। तो ये आपकी है 12,00,000 रुपये, ठीक है जी। वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स ये है 5,00,000, तो बेसिक ईपीएस ये कितनी आएगी, 12,00,000 डिवाइडेड बाई 5,00,000, ये 2.40 रुपये आ गए। यहाँ तक क्लियर है। अब है हमें ऑप्शंस में देने नहीं है शेयर, अगर दिए तो क्या इम्पैक्ट आएगा, तो हम लिखेंगे नंबर ऑफ शेयर अंडर ऑप्शन, अगर हम दें 1,00,000 शेयर देंगे, और लिखे नंबर ऑफ शेयर्स दैट वुड हैव बीन इश्यूड एट फेयर वैल्यू, अमाउंट
received on option upon fair value. 1,00,000 शेयर की अमाउंट हमें 15 रुपये से 15,00,000 मिलेंगे और वो अगर हम 20 रुपये पे इशू करते तो 75,000 हम शेयर इशू करते. इसका मतलब है कि जो ऑप्शन है उसमें 25,000 का बोनस एलिमेंट इंक्लूड है. ठीक है, दैट इज 1,00,000 हमने इशू किए तो नेट इंपैक्ट हमारा 5,25,000 का आया. सो डाइल्यूटेड ईपीएस कितनी हुई? इस बात को मैं ऐसे समझाता हूँ कि सपोज कर लीजिए यहाँ पे 15,00,000 रुपये आपने रिसीव करे और ये 15,00,000 रुपये आपने रिपे कर दिए. हमें ये बताना है कि इन ऑप्शन की वजह से इम्पैक्ट कितना पड़ रहा है शेयर्स पर. ठीक है, और ये सिर्फ एक वर्किंग है, कैलकुलेशन जिसे कहेंगे. इसका एक्चुअल ट्रांजैक्शन से कोई मतलब नहीं है. जब भी आप करेंगे तो आप देखेंगे कि कितने ऑप्शंस हैं आपके पास, उन ऑप्शन का इम्पैक्ट आप दे देंगे. ठीक है जी, इस क्वेश्चन में आप थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे बट इसको इसी वर्किंग से करेंगे तो इजीली समझ में आ जाएगा. थैंक यू. अब देखिए, अब यहाँ पर वही डाइल्यूटेड ईपीएस के क्वेश्चन हैं. नंबर ऑफ शेयर्स दे रखे हैं, बेसिक ईपीएस दे रखी है. अगर बेसिक ईपीएस और नंबर ऑफ शेयर देते तो प्रॉफिट नहीं निकल आएगा. हाँ, बस अब प्रॉफिट निकलेगा और यहाँ से फिर हम डिवेंचर्स की वर्किंग करेंगे. सो दिस इज योर क्वेश्चन. अब थोड़ा सा इन्होंने इसको ट्विस्ट किया है बट कोई बात नहीं हमारे लिए. हम लिखेंगे बेसिक ईपीएस, ये गिवन है 5 रुपये. नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स ये भी गिवन है, दैट इज नेट प्रॉफिट एट्रीब्यूटेबल टू इक्विटी शेयर्स, ये हमारा 30,00,000 × 5 1,50,00,000 rupees. ठीक है जी. नाउ डिवेंचर्स कितने हैं? डिवेंचर अमाउंट देखिए, क्वेश्चन में लिखा है डिवेंचर 50,000 डिवेंचर्स आउटस्टैंडिंग है 100 रुपये के, 50,00,000. डिवेंचर इंटरेस्ट कितना आया? 6,00,000 रुपये. इनकम टैक्स ऑन डिवेंचर इंटरेस्ट 1,80,000. ठीक है, सो एडजस्टेड नेट प्रॉफिट इफ डिवेंचर्स कन्वर्टेड इंटू इक्विटी शेयर्स एक 1,50,00,000 प्लस 6,00,000 माइनस 1,80,000 1,50,00,000 4,20,000 एडजस्टेड नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स इफ
debentures issued converted into equity shares. 10 equity share में convert हो सकते हैं, तो 50,000 का 10 5 लाख, so 30 लाख प्लस 5 लाख 35 लाख. सो अब हम इस वर्किंग से डाइल्यूटेड ईपीएस निकाल सकते हैं 154 20 अपॉन 35 लाख एंड दिस कम्स टू 4.4 रुपीस. ठीक है, आई होप क्लियर है कॉन्सेप्ट. अब ये इतनी वैरायटीज के हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको बार बार समझ में आएगा. चलिए इसका सॉल्यूशन देख लें. ठीक है, चलिए अब हम इस क्वेश्चन को देखते हैं. ये वारंट ऑप्शन वाला है, जो अभी हमने ऑप्शन का एक क्वेश्चन किया था ना, वैसा ही है ये क्वेश्चन. नेट प्रॉफिट कितना है? 24 लैक्स. नंबर ऑफ शेयर्स हैं 10 लैक्स. एवरेज फेयर वैल्यू है 25 रुपीज. ऑप्शन हैं हमारे 2 लैख के. एक्सरसाइज प्राइस है 20 रुपीज. चलिए तो यहां पर लिखते हैं हम अर्निंग, नंबर ऑफ शेयर्स और ईपीएस. बेसिक ईपीएस निकालने के लिए हमारी अर्निंग कितनी दे रखी है? 24 लाख रुपए. अर्निंग हमारी है 24 लाख और वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स हैं 10 लाख, तो ये आया 2.4. अब हम करेंगे इसमें एडजस्टमेंट फॉर शेयर अंडर ऑप्शन. ठीक है जी, शेयर अंडर ऑप्शन ये हमारे हैं 2 लाख. ठीक है जी, शेयर ये नंबर ऑफ शेयर्स कर देते हैं. नंबर ऑफ शेयर दैट वुड हैव बीन इश्यूड इफ issued at fair price, वो क्या होगी? And amount received on option upon fair value per share. कितनी option पे मिल रही है? 2 लाख शेयर हैं 20 रुपये पर शेयर से, यानी कि 40 लाख रुपए मिलेंगे और फेयर वैल्यू 25 लाख है, तो ये 1,60,000 होंगे. ये आपने इशू किए और ये एक तरह से फेयर वैल्यू पे बाई बैक कर लिए, तो अर्निंग हमारी 24 लाख ही रही. ये हो जाएंगे 10,40,000. सो डाइल्यूटेड ईपीएस क्या होगी? डाइल्यूटेड ईपीएस होगी इस पे 2 रुपीज 31 पैसे. ठीक है जी, चलिए ये हमारी बेसिक ईपीएस है और ये डाइल्यूटेड ईपीएस है. ये इन्होंने किया है, हम थोड़ी प्रेजेंटेशन चेंज कर दी, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है. समझ आया? थैंक यू. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें. ओके, अब इन्होंने कहा इनके वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स निकालिए. करते हैं वेटेड एवरेज. अलग अलग दो क्वेश्चन हैं, उनके करने हैं. पहले वेटेड एवरेज है और दूसरे में बोनस इशू है. ठीक है, हम लोग जितने ज़्यादा वैरायटीज के क्वेश्चन करेंगे उतना ज़्यादा ही हमें कॉन्फिडेंस आएगा.
चलिए करते हैं। एक अप्रैल को 4,80,000 थे, फिर 31 अगस्त, फिर बॉट बैक कर लिए और फिर बैलेंस है। ठीक है जी। सो हम देखेंगे यहाँ पे डेट, यहाँ लिखेंगे पर्टिकुलर और यहाँ लिखेंगे नंबर ऑफ शेयर्स। ठीक है, 1 अप्रैल 2011 ओपनिंग बैलेंस था हमारा 4,80,000। ठीक है, और पढ़े। फिर 31 अगस्त को 2011 को हमने इशू किए हैं कितने, 3,60,000 हमने इशू किए। ओके, फिर 1 फरवरी 2012 को हमने बायबैक कर लिए कितने शेयर, 1,80,000। ठीक है, सो क्यूमुलेटिव अगर निकालना चाहें तो क्यूमुलेटिव कर ले, 4,80,000, 8,40,000, 6,60,000। ठीक है जी। सुनो, वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स दो तरीके से निकाल सकते हैं। एक तो 4,80,000 हमारे कितने महीने रहे, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, 5 महीने। इसके बाद 8,40,000 कितने महीने रहे, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, 5 महीने। फिर 6,60,000 कितने महीने रहे, 2 महीने, या 4,80,000 12 महीने प्लस 3,60,000 7 महीने माइनस 1,80,000 2 महीने। चाहे इससे निकाल लें चाहे इससे निकाल लें, दोनों से आंसर एक ही आएगा और आंसर आ रहा है 6,60,000 शेयर्स। ठीक है जी। चलिए बी पार्ट देखते हैं। बी पार्ट में इन्होंने बोला नेट प्रॉफिट हमारे 10-11 का इतना है, 11-12 का इतना है, 5,00,000 हमारे दिसंबर 2010 के शेयर्स थे, बोनस शेयर हमने जनवरी 2012 में इशू किया है, 2 शेयर्स फॉर एवरी 1 शेयर। ओके, तो देखिए अब हम बात करते हैं 2010-11 की। बेसिक ईपीएस कितना, प्रॉफिट कितना है, 11,40,000। 11,40,000 अपॉन 5,00,000, 2.28 रुपये। जब हम 2011-12 की बात करेंगे तो बेसिक ईपीएस 2011-12 की कितनी हो जाएगी, ये 22,50,000 अपॉन नंबर ऑफ शेयर्स कितने आएंगे, अब 15,00,000। कैसे, 5,00,000 तो ओरिजिनल थे और 10,00,000 आपने ये बोनस दे दिए। ठीक है जी। एक शेयर इशू कर रहे हैं कि दो शेयर इशू कर रहे हैं, जरा देख लो,
टू इक्विटी शेयर्स फॉर एवरी शेयर आउटस्टैंडिंग। ठीक है, तो अब देखिए कितना आ रहा है, बाईस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाई ये आ रहा है 1.5 रुपीज। तो हमें 2011-12 में ही जो बेसिक ईपीएस है 2010-11 की उसे रीस्टेट करनी पड़ेगी। ये होगी 11,40,000 डिवाइडेड बाई 15 लाख। ठीक है ना, 11,40,000 डिवाइडेड बाई 15 लाख तो वो कितना आएगा, 0.76। ठीक है, क्यों, जब आप पी एंड एल बनाओगे फॉर 2011-12 तो करंट ईयर लिखोगे आप और प्रीवियस ईयर लिखोगे, तो प्रीवियस ईयर में क्या लिखोगे, 2010-11 लिखोगे ना, तो यहां पर हम रीस्टेटेड ईपीएस लिखेंगे। मतलब अगर हम यहां पर बोनस के हिसाब से निकाल रहे हैं तो यहां पर भी बोनस वाली ही चाहिए होगी ना, तो यहां पर अगर हम लिख रहे हैं 1.50 तो यहाँ पर लिखेंगे 0.76 क्योंकि इसमें बोनस एलिमेंट है। हम यहाँ पे 2.28 नहीं लिखेंगे, 2.28 लिखेंगे जब 2010-11 का बना रहे होंगे। क्लियर है ना, यस। चलिए फ्रेंड्स, तो ये क्वेश्चन हमने किया, अब हम ये क्वेश्चन देखें, ये सिमिलर लाइन का क्वेश्चन है। अब इसको बार बार करने से कोई फायदा नहीं है, एक बार देख लीजिए इसमें, ये वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स हैं। ठीक है, और ये आपकी ईपीएस निकाल दी इन्होंने। ठीक है जी, अब आपको इजीली समझ में आ रही हैं चीज़ें। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, पढ़िए क्या लिखा है। In April 2010, A Limited issued 18 lakhs equity shares of rupees 10 each, 5 per share were called up on that date, which was paid and all subscription. The remaining was called up on 1st September 2010. All the shareholder except one having 3,60,000 share paid the amount in September. The net profit for the year ended March 11 is 33 lakhs. And okay. कंप्यूट द बेसिक ईपीएस, बेसिक ईपीएस आप बताइए कितनी। 18 लाख हमने इशू किए हैं। ठीक है जी, इसमें से 5 रुपये पेड अप थे, कब 5 रुपये पेड अप थे, एक पीरियड तक, उसके बाद फिर से कॉल हुई, फिर कुछ लोगों ने दिए कुछ लोगों ने नहीं दिए, तो हमें वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स निकालना पड़ेगा इसके लिए। बाकी का तो क्वेश्चन बच्चों का है, आप वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर निकालिए कैसे होगा। वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स, यहां पे लिखेंगे डेट, पर्टिकुलर नंबर ऑफ शेयर्स, पेड अप वैल्यू, और यहां पे लिखेंगे इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स एज फुली पेड अप 10 रुपीज पेड अप। ठीक है, चलिए 1 अप्रैल 2010 को इशू किए हमने 18 लाख शेयर पे 5 रुपए से पेड अप से। ठीक है, फिर 1 सितंबर 2010 को हमने कॉल्ड अप किया, तो कॉल हमें मिला है 14,40,000 शेयर पे।
अब इनकी वैल्यू हो गई 10 रुपये, और 1 सितंबर को ही जो एरियर वाले हैं वो 3,60,000 शेयर्स हैं 5 रुपये वाले, समझ गए। इसका मतलब है अगर फुली पेड में बात करें तो ये 9 लाख शेयर्स हैं, ये 14,40,000 शेयर्स हैं, और ये 1,80,000 शेयर्स हैं। सो वेटेड एवरेज नंबर शेयर क्या निकलेंगे, नौ लाख शेयर 5 महीने प्लस 14,40,000 शेयर 7 महीने और 1,80,000 शेयर 7 महीने, यह 3,75,000 प्लस 8,40,000 प्लस 1,05,000 13,20,000 शेयर निकले हमारे। बस इसके बाद ईपीएस निकालना तो बच्चों का काम है। 33 लाख का नेट प्रॉफिट हुआ था 13,20,000 के शेयर पे, तो कितना आएगा 2.50 रुपये पर शेयर। तो आपने समझ लिया इसमें कोई दम नहीं है, जो दम है वो आपकी उस क्वेश्चन को उस कैलकुलेट करने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका सॉल्यूशन देख लीजिए, ये लिख दिया हमने। अब ये क्वेश्चन वो डिवेंचर वाला है, अभी हमने थोड़ा किया था, ठीक है ना। इंटरेस्ट एक्सपेंसेस आ जाएगा, आठ परसेंट के डिवेंचर्स हैं, तो 8% के डिवेंचर्स पे इंटरेस्ट कितने पीरियड का आ रहा है, 8 लाख रुपए आना चाहिए, यहाँ पर 6 लाख रुपए है, तो समझ जाइए। ये देखिए इतनी सी गलत, मतलब छोटी थोड़ी सी चीज़ की उसने, बट आपने ध्यान नहीं दिया तो उड़ जाओगे आप इसमें। चलिए करते हैं इसको, अच्छा क्वेश्चन है ये। डाटा पढ़िए, नेट प्रॉफिट हमारा 85 लाख है, नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग इतने हैं, ओके ठीक है जी। तो पहले हम बेसिक ईपीएस निकालते हैं, नेट प्रॉफिट फॉर इक्विटी शेयर्स अपॉन नंबर ऑफ शेयर्स, ये 85,50,000 अपॉन 20 लैक्स 4.275। ये हमारा ईपीएस आ गया। अब हमें निकालना है डाइल्यूटेड ईपीएस, तो इसमें होगा एडजस्टेड नेट प्रॉफिट अपॉन एडजस्टेड नंबर ऑफ शेयर्स। अब हम बात करते हैं एडजस्टेड नेट प्रॉफिट की, तो यह आ जाएगा नेट प्रॉफिट प्लस डिवेंचर इंटरेस्ट माइनस टैक्स ऑन डिवेंचर इंटरेस्ट 85,50,000 प्लस 6 लैक्स माइनस 1,80,000 89,70,000, ठीक है।
एडजस्टेड नंबर ऑफ शेयर्स में मैं दो एस्टिक लगा रहा हूँ, इसमें आपसे 100% गलती होने वाली है। यहाँ पे कहेंगे आप एग्जिस्टिंग शेयर कितने हैं, 20 लाख हैं, प्लस शेयर टू बी इशूड टू डिबेंचर्स 20 लाख हैं, और डिबेंचर को कितने शेयर इशू होंगे, हर शेयर को 10 शेयर इशू होंगे, यानी कि 10 लाख। यहां पे एक पीटीआर लिख रहा हूं मैं, पीटीआर आप लिखेंगे डिबेंचर अमाउंट कितनी है, तो वो आप कहेंगे ठीक है, डिबेंचर इंटरेस्ट 8%, डिबेंचर इंटरेस्ट गिवन कितना है, इससे क्या पता चल रहा है, इट मींस डिबेंचर वर आउटस्टैंडिंग फॉर 6 lakh अपॉन 9 month, अगर ये 9 month नहीं निकालोगे पूरा डब्बा हो जाएगा, तो ये तो 12 महीने आउटस्टैंडिंग है और ये कितने महीने आउटस्टैंडिंग है, 9 month, तो जब वेटेड एवरेज निकालोगे तो 20 लाख इंटू 12/12 करोगे प्लस 10 लाख इंटू 9/12 कर दोगे, 27,50,000 बस। अगर ये पकड़ दिया आपने तो समझ लीजिए आपकी बल्ले बल्ले, और नहीं तो इसमें गलती तो होनी ही है। तो यहीं पर फंसाता इंस्टीट्यूट, उसने कुछ नहीं किया, सिर्फ डिवेंचर इंटरेस्ट 6 लाख रुपए दे दिया, और आपने ये 8% अगर नहीं देखा, ये वाला 8%, आपको क्या लगेगा, अरे सर ऐसा थोड़े कहता है, इंस्टीट्यूट से गलती हो गई होगी। तो गलती इंस्टीट्यूट से कभी नहीं होती, प्रिंटिंग मिस्टेक अलग बात है, ठीक है। ये पॉइंट हमने लिखा हुआ है इसके अंदर बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन करके, देख लीजिएगा, ये देखिए ये सब हमने लिखा हुआ है इसके अंदर, ठीक है। चलिए अब ये क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, आपको समझ तो आ ही रहा है। चलिए द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन इज अवेलेबल फॉर राजा लिमिटेड फॉर द ईयर अकाउंटिंग ईयर 2009-10 एंड 10-11, कितना कितना है गौर से देख लीजिए। 2009-10 का है 25 लाख, 10-11 का है 40 लाख, नंबर ऑफ शेयर प्रायर टू राइट इशू वाज 12 लाख, राइट इशू है 1 share फॉर एवरी 3 share आउटस्टैंडिंग, दैट इज 4 लाख, राइट प्राइस इतनी है, लास्ट डेट ऑफ एक्सरसाइज पीरियड इतना है, फेयर वैल्यू ऑफ 1 इज 28 रुपीज़। तो ये राइट वाला आ गया है जो हमने अभी थोड़ी देर पहले किया था, एक एडजस्टमेंट फैक्टर वाला क्वेश्चन किया था ना, ये वही आ गया। चलिए करते हैं, देखिए 2010-11 या 9-10 है, कितना है 2009-10, इस ईयर की बेसिक ईपीएस निकालना है तो वो कितनी आएगी देख लीजिए,
25 लाख अपॉन 12 लाख. ठीक है जी, तो ये आएगी 2.08. ये है जो हमने ओरिजिनली रिपोर्ट करी है. बात खत्म हो गई यहाँ पे. अब हम 2010-11 की बात कर रहे हैं. 2010-11 की जो बेसिक ईपीएस होगी वो क्या होगी, 40 लाख प्रॉफिट है इस साल का अपॉन नंबर ऑफ शेयर्स. तो इसके लिए वर्किंग नोट एक वन बना लेते हैं. वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स फॉर 2010-11. सो आउटस्टैंडिंग ऑन 1 अप्रैल 2010 ये थे हमारे 12 लाख. राइट इशू हो गए हैं 30 जून 2010 ये कितने, 4 लाख. तो ये 12 लाख हमारे 12 महीने और 4 लाख हमारे 9 महीने. 12 लाख और 3 लाख, ठीक है. नहीं जी नहीं जी नहीं जी नहीं, ऐसे नहीं होगा. इसमें हमने राइट इशू तो जून में किया ना, तो जून के पहले भी तो इसमें भी वो एडजस्टमेंट फैक्टर लगेगा. चलिए करते हैं. इसका मतलब है 12 लाख तो हमारे 3 महीने आउटस्टैंडिंग रहे और फिर 16 लाख हमारे 9 महीने आउटस्टैंडिंग है. यही है, ये हमारा है बिफोर राइट और ये हमारा है आफ्टर राइट. आफ्टर राइट का मतलब है इसमें तो बोनस इम्पैक्ट आ गया है बट बिफोर राइट में इम्पैक्ट नहीं आया है. ठीक है, चलिए से 2010-11 की बात करें. नाउ बेसिक ईपीएस 2009-10 की भी हमें आफ्टर राइट इशू रीस्टेट करनी होगी. तो ये कितनी होगी, 25 लाख अपॉन 12 लाख इनटू एडजस्टमेंट फैक्टर. समझ गए, एडजस्टमेंट फैक्टर. तो यहाँ पर भी क्या होगा, एडजस्टमेंट फैक्टर लगेगा. क्यों लगेगा एडजस्टमेंट फैक्टर, क्योंकि बिफोर राइट में एडजस्टमेंट होगा. चलिए एक वर्किंग नोट टू बनाइए, कैलकुलेशन ऑफ एडजस्टमेंट फैक्टर. कैलकुलेशन ऑफ एडजस्टमेंट फैक्टर तो वो होता है फेयर वैल्यू पर शेयर प्रायर टू राइट अपॉन थियोरटिकल एक्स राइट वैल्यू पर शेयर एंड थियोरटिकल एक्स राइट
value per share is equal to fair value of share outstanding at the outstanding prior to right. Plus amount received on right upon iske number of shares iske number of shares theek hai ji. Ab aap aa jaiye ki aapke paas फेयर वैल्यू कितनी थी. फेयर वैल्यू थी 28 रुपीज. सो 12 लाख इंटू 28 प्लस 22 इंटू 4 लाख अपॉन नीचे क्या आएगा 12 लाख प्लस 4 लाख ये आ रहा है 26 रुपये 50 पैसे. सो ये लगा दें 28 रुपीज अपॉन 26 रुपीज 50 पैसे. तो ये आया 1.06. और ये जो 1.06 आया है आपका एडजस्टमेंट फैक्टर इसी को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दें तो 25 लाख अपॉन 12 लाख इंटू 1.06. सो दिस कम्स टू हाउ मच. और यहां पर भी क्या होगा 12 लाख इंटू 3/12 इंटू 1.06. मतलब जो राइट के पहले के शेयर्स हैं उनमें इस एडजस्टमेंट फैक्टर को लगाना है प्लस ये कितना हुआ 12 लाख ही हो जाएगा ठीक है जी. सो इसकी कैलकुलेशन करें 3 लाख 15 लाख 18 हज़ार 15 लाख 18 हज़ार 2.64 ठीक है ना फ्रेंड्स. तो राइट वाले केस में आपको ये एडजस्टमेंट फैक्टर निकालना आना चाहिए. एडजस्टमेंट फैक्टर का मतलब है जो बिफोर राइट शेयर्स हैं उनमें जो बोनस एलिमेंट है वो इसको निकालना होता है ठीक है. चलिए एक दो बार और क्वेश्चन करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा. बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा. अगला क्वेश्चन देखते हैं. ये क्वेश्चन मुझे बहुत प्यारा लगता है. एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट लगा मुझे. इसे आप करेंगे. चलिए पढ़ते हैं. XYZ Limited had issued 30,000 15% convertible debentures. The debentures were due for redemption on 1st March 2011. The terms for issue of debentures provide that they were redeemable at a premium of 5% and also conferred option to the debenture holder to convert 20% of their holding into equity shares at a ethnic price. Debenture holding 2500 shares. Debentures did not exercise the option. Calculate the number of shares to be allotted. Friends, ये वैसे तो EPS का question नहीं है but चलिए कर लेते हैं. आ गया है तो चलिए हम कहेंगे total number of debentures कितने हैं 30,000
इसमें से नॉट ऑप्टिंग फॉर कन्वर्जन ये 2500, तो दैट मीन्स ऑप्टिंग फॉर कन्वर्जन, ठीक है जी, कन्वर्जन ऑप्शन कितने का है, दैट इज 25%, ठीक है. सो रिडीमेबल वैल्यू ऑफ डिवेंचर्स कितनी हुई ऑप्टिंग फॉर कन्वर्जन 27,500 × 105, ओके. रिडेम्पशन वैल्यू ऑफ कन्वर्जन जो कन्वर्जन होना है 27,500 × 105 × 20% 577,500, ठीक है. ये वैल्यू है जो कन्वर्जन की वैल्यू है. इशू प्राइस ऑफ शेयर कितनी है 15 रुपये, तो नंबर ऑफ शेयर्स टू बी इशूड 577,500 × 15 38,500, ठीक है. तो मैंने बताया था ये ईपीएस का क्वेश्चन नहीं है, बट ठीक है आ गया है तो हमने कर दिया है. चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं. चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, वैसे ऐसा कठिन नहीं है, थोड़ा सा अलग है, ठीक है. चलिए करते हैं. प्रॉफिट बिफोर वीआरएस पेमेंट बट आफ्टर डेप्रिसिएशन. यहाँ पे ध्यान दीजिए ये आफ्टर डेप्रिसिएशन है, बस इतनी सी बात है. यहीं पर बच्चा कंफ्यूज होता है. आफ्टर डेप्रिसिएशन लगाया इसका मतलब अब इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस नहीं होना है, ठीक है. इसके बेसिस पर उसने कहा ईपीएस निकालिए. चलिए करते हैं इसको. हम लिखेंगे प्रॉफिट बिफोर वीआरएस बट आफ्टर डेप्रिसिएशन, ये हमारा है 75. इसमें से डेप्रिसिएशन हम माइनस नहीं करेंगे. वीआरएस पेमेंट कितनी है 32.1, ठीक है जी. इसके बाद और देखें क्या क्या है. प्रोविजन फॉर टैक्सेशन 10 है, फ्रिंज बेनिफिट टैक्स है 5. प्रोविजन फॉर टैक्स 10, फ्रिंज बेनिफिट टैक्स 5. सो ये हमारा जो नेट बचा, नेट प्रॉफिट अवेलेबल टू इक्विटी शेयर्स इज 27.9. नंबर ऑफ शेयर्स इन्होंने बताया था 9.3 है, ठीक है. ये करोड़ है, ये भी करोड़ हैं, ये सब करोड़ हैं. सो ईपीएस क्या होगी, ₹3 पर शेयर. तो ये वैसे इसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है क्वेश्चंस में, बट चूंकि ये अलग तरीके से था इसलिए इसे किया है. सो फ्रेंड्स, हम लोगों ने हर तरीके के क्वेश्चंस करे हैं. कुछ क्वेश्चंस हैं जो सिमिलर तरीके के हैं, दिखा देते हैं आपको, तो जिससे आपको थोड़ा सा रहे. अब जैसे अभी हम लोग राइट का क्वेश्चन कर रहे थे, ये देखिए राइट का क्वेश्चन फिर से आया है.
अब यहाँ पर 2012-13 के दे रखे हैं, ठीक है नहीं? सो हमें बेसिकली 12-13, 13-14 दो दे रखे हैं, तो हम राइट इशू करना है 2 लाख शेयर, राइट शेयर हमारी 2500 रुपये पर शेयर है, ठीक है, और 31 जुलाई को हो रहा है, तो 4 महीने तो हमारा बिफोर राइट रहेगा और 4 महीने बाद हमारा आफ्टर राइट रहेगा, ठीक है, तो 4 महीने में हमारा एडजस्टमेंट फैक्टर लगेगा। ये देखिए क्वेश्चन, ये यहाँ नहीं आएगी, ये इधर आएगी, ये देखिए 4 महीने में मैंने बताया ना कि जब बिफोर राइट है तो एडजस्टमेंट फैक्टर यहाँ पर लगेगा, जब राइट हो जाएगा तो नहीं लगेगा। ये एडजस्टमेंट फैक्टर निकाला इन्होंने, पहले थियोरेटिकल प्राइस निकाली, फिर मार्केट प्राइस से एक्सरसाइज प्राइस निकाली, ठीक है जी। ये देखिए मैं वही बता रहा था कि जब 31 जुलाई को इन्होंने किया है तो 1 अप्रैल से 31 जुलाई तक, ये देखिए लास्ट डेट ऑफ राइट कितनी है, 31 जुलाई है, तो ये 4 मंथ दिख रहे हैं आपको यहाँ पे, ये 4 मंथ है बिफोर राइट वाला जो अभी हमने क्वेश्चन किया था। सिमिलरली ये क्वेश्चन है, बिल्कुल सिमिलर है, कोई इसमें ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ फिगर्स चेंज हो रही हैं। यहाँ एक्सरसाइज हो रहा है 31 मार्च को, लेकिन कैलेंडर ईयर है, तो कैलेंडर ईयर होने का मतलब है 31 मार्च हो रहा है तो 3 महीने आपका प्रायर राइट है, तो 3 महीने तो आपका ये चलेगा। तो देखिए जब 2013-14 में करेंगे तो एडजस्टमेंट फैक्टर 3 महीने यहाँ लेंगे, ठीक है ना। एक ये क्वेश्चन है जो ऑप्शन वाला क्वेश्चन कराया था हमने, ये देखिए इसमें 30 लाख नेट प्रॉफिट है, 12 लाख शेयर्स हैं, और फिर कंपनी ऑप्शन दे रखा है 15 रुपये पे, तो 15 रुपये पे हम इशू करते हैं, फिर उनको रिवर्स करते हैं, तो ये डाइल्यूटेड ईपीएस निकलती है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स हमने कोशिश की है हर तरीके के क्वेश्चंस को आपको कराने की। एक ये क्वेश्चंस है, ज़रा ये भी देख लीजिए, इसमें वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स निकालेंगे हम, और नेट प्रॉफिट दे रखा है तो उससे कैलकुलेशन हो जाएगी, ठीक है। सो मुझे लगा कि आपको हर तरीके के क्वेश्चन हमने किए हैं, बेसिक ईपीएस वाले किए हैं, डाइल्यूटेड किए हैं, ऑप्शंस वाले किए हैं, राइट शेयर्स वाले किए हैं, और इन्हीं में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ जाएगा, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, गुड डे।